raining. और थैंकफुली यहाँ पे टेरेस पे थोड़ा सा पानी कलेक्ट हो गया है. एंड आई एम हियर विद अ लवली आइडिया. छोटे होते वो पेपर बोट्स बनाते थे, तो आई जस्ट थॉट कि इतने साल हो गए पेपर बोट्स नहीं बनाई, भूल गई थी बनाना. बट देन अगेन आई रिकॉल्ड इट एंड आई हैव मेड 3 boats and I've come up with a beautiful concept of manifestation. इससे मुझे थॉट आया कि जो हमारी लाइफ की बोट है या कार है वो भी हमारे ही हाथ में है. वी आर द ड्राइवर. आस्क बोट, बिलीव एंड रिसीव. सो दैट इज द पावर ऑफ मैनिफेस्टेशन. और अब हम इन तीनों बोट्स को सेल करने वाले हैं. तो मेरा बस यही कहना है आप सबसे कि अपने लाइफ की बोट को अपने हाथ में रखिए एंड you have the power to create your own destiny. So chaliye, now it's time to sail these 3 boats in this water. ये हमारी ask boat, ये believe and finally receive. वो रही ask, believe and receive लाइन में सेल कर रही हैं. Oh, that's so cute. इसी तरीके से the boats of our life are always in our hands. You need to ask, you need to believe, and then you will definitely receive. That's the law of manifestation. That's the secret. Take charge of your life and have a great day. Har Har Mahadev.